1947 की तक़सीम के बाद पाकिस्तान को सिर्फ ज़मीन का बंटवारा नहीं मिला, बल्कि दरियाओं का कंट्रोल भी एक बड़ा चैलेंज बन गया। सिंध, जेहलम और चनाब जैसे बड़े दरिया भारत से आते थे और भारत ने इन दरियाओं पर बंध बांधने शुरू कर दिए। ये सूरत-ए-हाल पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक थी क्योंकि पानी की ज़रूरत ज़राअत और ज़िंदगी के लिए नागज़ीर थी। लेकिन 1960 में इंडस वाटर ट्रीटी ने एक तारीख़ी हल पेश किया। आलमी बैंक की सालसी में भारत और पाकिस्तान